इंग्लिश लैंग्वेज में बाज़ दफ़ा आई अपनी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करता है। जैसे आई है तो वो आई की साउंड ही प्रोड्यूस करेगा, जैसे आइसक्रीम। यहाँ पे इसकी हम शार्ट साउंड की प्रैक्टिस करेंगे। ई, ब, इन, बिन। इनको आप मिला के पढ़ें, ई, इन। अब फर्स्ट लेटर को हम सेपरेटली बोलेंगे और इनको एक साथ। ब, इन, बिन। इंग्लिश लैंग्वेज में बाज़ दफ़ा आई अपनी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करता है। जैसे आई है तो वो आई की साउंड ही प्रोड्यूस करेगा, जैसे आइसक्रीम। यहाँ पे इसकी हम